फ्लावर? क्या एरोप्लेन है? अच्छा अच्छा। अरे यार इतने सारे फ्लावर। एरोप्लेन उड़ते हुए अभी लैंड कर चुका है। और अभी फिर ये कार्स को देखो, कार भी चलना शुरू कर दिया। अब देखो ये चलते हुए जा रहा है और ये पुल से टकरा गया। और फिर दूसरा कार फिर से आगे निकल रहा है और फ्लावर से टकराते हुए एरोप्लेन से टकरा टकरा गया। और फिर कार चलते हुए